हेलो गाइस, तो अहमदाबाद रविवारी बाजार बर्ड मार्केट में आपको देखने को मिल जाएंगे लोबर्ट। जी हाँ दोस्तों, ग्रीन फिशर की बात करें हम या पाइड लोबर्ट की बात करें या और कोई अलग अलग प्रकार की म्यूटेशन के बारे में मैं आपको बात करूँ तो उसमें वाइट बुल हो गया, ठीक है, पाइड हो गया, रोजी फिश हो गया। साथ ही में आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों होगोरोमो बजीज, जिसे आप हेलीकॉप्टर बजीज भी कहते हैं दोस्तों। साथ में आपको कनूर भी देखने को मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अहमदाबाद बर्ड मार्केट में आपको नॉर्मल कनूर भी देखने को